अल्लाह पाक की कसम, पता मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ, तुम उतना ही प्यार करती हूँ जितना अपनी महबूबा से करते हो। सच में। अब्दुल्ला, चावल चुनने आते तुम्हें? चावल चुनने आते हैं? तो आता क्या है बाबे? एक तो फेरों के आगे ऊपर से वो काम भी नहीं करेगा। एक दफा सामियात की किताब में पढ़ा था मैंने कि मियाँ बीवी एक दूसरे के कपड़े होते हैं। अम्मी ने इसका मतलब भी समझाया था कि बीवी को मियाँ और मियाँ को बीवी की बुराई नहीं करनी चाहिए। आप जो मुंह फाड़ फाड़ के मुझे पता नहीं क्या क्या छटा पीटिया डफर कह जा रहे हैं, गुनाह मिलेगा आपको इसका। मेरी शादी तो ना वो असल में पहले डॉक्टर हमाद से हो रही थी, तो फिर हो गया मेरे साथ धोखा और फिर ये आ गए। इन्होंने कहा भाई इम्तिहान भी नहीं दिलवाएंगे और शादी भी करेंगे, तो फिर मैंने तो फट से हाँ कर